रोहन और सिया की शादी वाले दिन गांव खुशियों से भर गया था। एक मेहनती किसान, मुझे मेरी सोलमेट सिया मिल गई थी, जो अपने मीठे स्वभाव के लिए जानी जाती थी। खेतों में साथ काम करते हुए उनकी हंसी गूंजती रहती थी। दिन महीनों में बदल गए, प्यार और खुशियों से भरे हुए। मैं सिया की हर मुस्कान को संजोता था। उनकी प्रेम कहानी गांव वालों के लिए ईर्ष्या का विषय थी। अपनी दिलकश हंसी से मैं रोहन की जिंदगी में रोशनी लाई। उन्होंने साथ मिलकर एक साधारण जीवन बनाया। हर मौसम के साथ उनका प्यार और गहरा होता गया। मुझे लगा कि मुझे सिया की आंखों में मेरा हमेशा के लिए वाला प्यार मिल गया है। उसे क्या पता था कि उनके आइडिलिक दुनिया को तोड़ने के लिए मुसीबतें मंडरा रही थीं। सिया में एक बदलाव आया, धीरे धीरे, जैसे कोई लता फैल रही हो। उसकी हंसी फीकी पड़ गई, उसकी आंखों में एक दूरी सी आ गई। वो रोहन से दूर होती गई, उसकी बातें कम और रूखी हो गई। मैंने ध्यान दिया, मेरा दिल चिंता से भर गया। उसने इन बदलावों को थकान या मौसम के बदलाव का नतीजा समझा। फुसफुसाहट शुरू हुई, जैसे हवा में पत्तों की सरसराहट। गांव वालों ने सिया के शहर के बार बार चक्कर और उसकी गैर मौजूदगी पर ध्यान दिया। वे एक अजनबी की बातें करने लगे, एक आदमी जिससे वो चोरी छिपे मिलती थी। मैंने इन अफवाहों को नजरअंदाज कर दिया। सिया पर मेरा विश्वास अटल था, लेकिन शक एक जिद्दी खरपतवार की तरह उसके दिल में जड़ पकड़ने लगा। अपने रिश्ते में फिर से रोशनी लाने के लिए रोहन ने सिया के लिए एक सरप्राइज प्लान किया। मैंने हफ्तों तक पैसे जोड़कर उसके लिए एक सुंदर हरी साड़ी खरीदी, उसके पसंदीदा खेतों के रंग की। एक शाम जब ढलते सूरज ने आसमान को नारंगी और बैंगनी रंगों से रंग दिया था, उसने उसे साड़ी दी। मुझे एक मुस्कान की उम्मीद थी, उस प्यार की एक झलक जिसकी मुझे तलाश थी। इसके बजाय सिया ने ठंडेपन से प्रतिक्रिया दी। इन चीजों का कोई मतलब नहीं है, उसने गुस्से से कहा। उसकी आवाज से वो गर्माहट गायब थी जो कभी हुआ करती थी। रोहन वहीं खड़ा रहा, उसके शब्दों का बोझ उसे कुचल रहा था। अफवाहें, फुसफुसाहट अचानक कानों में गूंजने लगी। मुझे पता था कि मैं अब सच्चाई से मुंह नहीं मोड़ सकता। सच्चाई से पर्दा उठने वाला था, उन परछाइयों का खुलासा होने वाला था जो उनकी जिंदगी में रेंग गई थीं।